उड़ने दो परिंदों को अभी शोक हवा में, फिर लौट के बचपन के ज़माने नहीं आते। बचपन का ज़माना बड़ी नायाब और अनमोल शय है। ये दौर इंसान की वो कीमती मता है जिसके खो जाने का गम इंसान को हमेशा सताता है। इंसान कितने ही बुलंदो मकाम मर्तबे पर पहुंच जाए या किसी भी उम्र को पहुंच जाए, लेकिन ज़रूर कभी कभार मिट्टी में खेलते हुए नंग धड़ंग बचपन की शरारतों से मज़ीन मासूम और सुहानी यादें उसकी आंखों से आंसू बनकर बह जाती हैं। और इंसान ऐसी वादियों में गुम हो जाता है जिनसे वापस लौटने को दिल ही नहीं चाहता। अंग्रेज़ी के मशहूर शायर जॉन मिल्टन ने तो बचपन को जन्नत गुमशुदा यानी खोई हुई जन्नत कहा। बचपन की हसीन यादें ताउमर इंसान के दिलो दिमाग के नहा खानों में जगमगाती रहती हैं। बचपन कहने को तो सिर्फ चार हरूफ हैं, लेकिन इन हरूफ में खुदा जाने क्या छुपा हुआ है। बचपन की मासूमियत, नादानियाँ, अटखेलियाँ, हमाकतें, बेवजह ज़िद और बेशुमार दिलचस्प यादें, सारा दिन खेलते रहना, घंटों तितलियाँ पकड़ते रहना, मिट्टी के घर बनाना और फिर खुद उन्हें तोड़ देना, कागज़ के जहाज़ बनाकर उड़ाना और कागज़ की कश्तियाँ बनाकर बारिश के पानी में चलाना, इस किस्म की बेशुमार यादें जिन्हें भुलाना इंसान के बस की बात नहीं। शायर ने क्या खूब कहा, ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज़ की कश्ती, वो बारिश का पानी।